Welcome dear student, this lecture is based on phylum Echinodermata. In last lecture we discussed about phylum Mollusca and this one is Echinodermata. Let's have important features of these animals. These animals are exclusively marine animals. They are found only in marine water and never in freshwater bodies. That is their habitat, marine water. And these animals are characterized by a presence of calcareous spiny skin. Calcareous spines are there, or we can say ossicles are there. Spines or ossicles are made generally of calcium carbonate. Okay, that is their hard spiny skin. Echino means spines, derma means the skin. So these animals may be free living, these animals may be solitary, these animals may be benthic, okay, or these animals may be gregarious. Various different aspects are there about echinodermates. Okay, these animals shows presence of two distinct surfaces instead of distinct parts of the body, as they do not show prominent head. Okay, head is absent. That's how body is divided into two surfaces, and these two surfaces are called oral surface and aboral surface. Okay, oral and aboral surfaces are there in the body of these animals. Oral surface is characterized by presence of mouth. ठीक है, mouth ये oral side पे होता है in animals में, ventrally होता है, और aboral ये dorsal side होती है, जिस तरफ की anus दिखाई देगा. Okay, so mouth is present on oral side and anus on aboral side. ठीक है, इन एनिमल्स में एक एक्स्ट्रा ओपनिंग भी आपको दिखाई देगी, दैट इज मैटरपोराइट. ये तो पोरस स्ट्रक्चर है थोड़ा, और ये वाटर एंट्री के लिए होता है इन एनिमल्स में, मैटरपोराइट. सो मोस्ट स्ट्राइकिंग फीचर ऑफ दीज एनिमल्स इज प्रेजेंस ऑफ वाटर वैस्क्यूलर सिस्टम. ठीक है, वाटर वैस्क्यूलर सिस्टम, दैट इज द मोस्ट हाइलाइटिंग फीचर ऑफ दीज एनिमल, एज दे डू नॉट पजेस distinct heart, or we can say entire circulatory system is completely missing here. Instead, there is a presence of water vascular system. Multiple choice question, very important. Water vascular system is found in, then you should answer in the form of Echinodermata. Okay, so these animals or its examples, they show water vascular system. So this particular system is actually a multi-purpose system, multitasking system, which are associated with locomotion, which are associated with capturing of food material, and also with, very important, that is excretory materials are also transported with the help of this system. So it is multitasking system. They respire by water vascular system, they transport their material by water vascular system, they locomote by their water vascular system, and they also capture their food by water vascular system. So that is multitasking system. Of course, food capturing, locomotion, okay, very important functions, food capturing, locomotion, as well as respiration, all these tasks are completely carried out by water vascular system. So what happens here in this system, just have a look at the diagram here. Okay, so it is internal structure of starfish. Suppose this one is madreporite, from which water enter into the body, and that water now enter into special pentagonal disc called radial canal. So this is the radial canal, and water enter into the radial canal and then into the arm of starfish. Okay, and through these arms water is released outside the body through specialized structures called tube feeds. तो इनके पास होते ये खास structures जो again multitasking, multi-purpose structure कहलाते हैं, and that is nothing but tube feet. Okay, so their tube feeds are also helpful in locomotion, in excretion, as well as capturing their different types of materials. Okay, और ये excretion में भी एक unique role play कर सकते हैं, इसलिए इनको भी multi-purpose कहा गया है. As their feeds, the primary function is locomotion, of course. But water released through these tube feeds through arms. So, सारे arms पे ये बहुत सारे tube feeds आपको दिखाई देंगे in starfish. तो इसमें starfish या कोई भी echinodermate में आपको आप कह सकते हो distinct head. ठीक है, distinct head ये पूरी तरह
मिसिंग होता है, इज एबसेंट, डिस्टिंक्ट हेड इज एबसेंट, ओके, डिस्टिंक्ट सर्कुलेटरी सिस्टम इज मिसिंग, डिस्टिंक्ट सर्कुलेटरी सिस्टम इज कंप्लीटली एबसेंट, एंड सिमिलरली एक्सक्रेटरी सिस्टम ये भी यहां पे पूरी तरह मिसिंग होता है, आर मिसिंग और एबसेंट, क्योंकि सारे काम हो जाते हैं विद द हेल्प ऑफ वाटर वेस्कुलर सिस्टम एंड इन एसोसिएशन विद वी कैन से ट्यूब फीड्स. तो ट्यूब फीड्स और वाटर वेस्कुलर सिस्टम इसका सबसे स्ट्राइकिंग फीचर है इकिनोडर्मेटा. ऑफकोर्स, सो देन हाउ डू दे रेस्पायर, इनका रेस्पिरेशन कैसे होगा, इसको थोड़ा समझ लेते हैं. ठीक है, अबाउट रेस्पिरेशन. सो एज दे आर फाउंड इन वाटर बॉडीज, ओके, रेस्पिरेशन ऑकर्स थ्रू गिल्स ऑफकोर्स. ठीक है, गिल को आप कह सकते हो पेरिस्टोमियल गिल्स, तो इनका रेस्पिरेशन पेरिस्टोमियल गिल से होता है, या फिर पैपिली से होता है, या फिर रेस्पिरेटरी ट्री से होता है. ठीक है, रेस्पिरेटरी ट्री. तो ये सारे ऑप्शंस काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इनकेस ऑफ इकिनोडर्मेटा. पेरिस्टोमियल, पेरिस्टोमियल आप कह सकते हो गिल्स, ठीक है, या फिर पैपिली, या फिर रेस्पिरेटरी ट्री, इनका रेस्पिरेशन इन सारे स्ट्रक्चर से होगा, तो ये आप याद रख सकते हो, वेरी इंपॉर्टेंट रेस्पिरेशन. अब बात करते हैं इनके नर्वस सिस्टम. नर्वस सिस्टम इनका सिंगल होता है, ठीक है, और इसमें होता है नर्व रिंग, इसमें आपको दिखाई देगा नर्व रिंग, राइट, और ये नर्व रिंग जो रहता है इनके माउथ के सराउंडिंग रीजन में होता है. ओके, माउथ इज कंप्लीटली गार्डेड बाय नर्व रिंग, तो नर्व रिंग आपको यहाँ पे दिखाई देगा, और उस नर्व रिंग से निकलते हैं, सपोज अगर यहाँ पे माउथ है, ठीक है, तो माउथ के सराउंडिंग रीजन में इसका नर्व रिंग है ऐसे, और नर्व रिंग से निकलेंगे इस तरह के रेडियल नर्व्स जो सारे आर्म्स में इनर्वेट हो जाएंगे इस तरह. ओके, सो दोज नर्व्स आर एंटर इनटू देयर आर्म्स, नर्व रिंग एंड रेडियल नर्व्स, उसको आप कह सकते हो रेडियल नर्व्स, जहां से कि ये आर्म्स को कनेक्शन दिया गया है वो है नर्व रिंग. नर्व रिंग माउथ के सराउंडिंग एरिया में है, और उससे निकलते हैं बहुत सारे रेडियल नर्व्स जो उसके आर्म्स में एंटर हो जाते हैं, और सेंसरी स्ट्रक्चर्स में अगर आप देखो तो इनके पास होते हैं आई स्पॉट्स, इनके पास आईज भी होते हैं, हर आर्म पे आपको दो आई स्पॉट्स रेड कलर दिखाई देंगे, और वही इनके सेंसरी स्ट्रक्चर्स हो सकते हैं, राइट, दैट इज आईज आर ऑल्सो प्रेजेंट देयर इन दीज एनिमल्स ऑफकोर्स. तो अब बात करेंगे इनका रिप्रोडक्शन कैसे होगा. ठीक है, रिप्रोडक्शन, तो रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स में ऑफकोर्स सेक्सुअल होता है, ठीक, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, इनमें सेक्सेस सेपरेट होते हैं. सेक्सेस किस तरह होते हैं, सेपरेट, कुछ मेंबर्स में यूनाइटेड सेक्सेस भी हमें मिले हैं, और ये ऑफकोर्स ओविपैरस होते हैं, एग ले करते हैं, बट इनका फर्टिलाइजेशन ये पानी के अंदर होगा, इसीलिए इसको कहा गया है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन. लार्वा स्टेज होती है, इसलिए डेवलपमेंट इज इनडायरेक्ट. ठीक है, यहाँ पे इनडायरेक्ट डेवलपमेंट आपको दिखाई देगी ऑफकोर्स. तो डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल है, ओविपैरस मतलब एग नहीं होते हैं, सेक्सेस सेपरेट होते हैं कुछ मेंबर्स को छोड़कर, और रिप्रोडक्शन ये सेक्सुअल कहलाता है, इनमें पावर ऑफ रीजनरेशन भी होता है. ठीक, इफ एक्सीडेंटली अगर इनका कोई आर्म ब्रेक हो जाए, टूट जाए, तो उसको वो वापस से रिजनरेट कर सकते हैं, तो ये पावर भी इन एनिमल्स को मिला है रिजनरेशन का, जैसे कि बाकी इनवर्टिब्रेट एनिमल्स को ये पावर दिया गया है बाय नेचर. ओके, तो इसमें रिजनरेशन का भी एबिलिटी होता है, रिप्रोडक्शन में भी ये काफी एक्सपर्ट है. और इनके डाइजेस्टिव सिस्टम की बात कर लेते हैं. ठीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम ये कंप्लीट है, पहले कहा गया है कि ये ट्यूब विद इन अप ट्यूब बॉडी प्लान को रिप्रेजेंट करते हैं. ये ट्रिप्लोब्लास्टिक है, ये रेडियली सिमेट्रिक है, ये पेंटागोनल सिमेट्री भी दिखाते हैं जस्ट लाइक इन स्टारफिश. ठीक है, लेकिन इन मेंबर्स को ट्यूब विद इन ट्यूब बॉडी प्लान वाले मेंबर्स क्यों कहा गया है, क्योंकि इनका डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा है, कंप्लीट है. ओके, कंप्लीट ट्रैक इज देयर, और इनका फूड जो रहता है मोस्टली मॉलस्कियंस को ये खाते हैं या उस पर फीड करते हैं, तो इनका मोस्ट ऑफ द डाइट कार्निवोरस है, ये आप समझ लो. सो दे फीड मोस्टली ऑन लार्वी ऑफ मोलस्का. ठीक है, मोलस्का के जो छोटे इंडिविजुअल्स है, सॉफ्ट बॉडी एनिमल्स, इसी पे ये फीड करते हैं. इन डाइजेस्टिव सिस्टम आपने उसका डाइट बताया है, और डाइजेस्टिव सिस्टम को वेल डेवलप्ड और कंप्लीट आपने बताना है, बट सर्कुलेटरी सिस्टम, एक्सक्रेटरी सिस्टम ये कंप्लीटली मिसिंग है,
प्रोमिनेंट हेड भी नहीं है लेकिन नर्वस सिस्टम है नर्व रिंग और रेडियल नर्व्स के फॉर्म में, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे मेंबर्स होते हैं जो काफी इंपॉर्टेंट और फैमिलियर है आप सबके, जैसे कि सी स्टार, ओके आप ले सकते हो सी स्टार, आप ले सकते हो ब्रिटल स्टार, ठीक है, आप ले सकते हो सी क्यूक्यूम्बर, सी क्यूक्यूम्बर ये भी ले जा सकता है इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल, ठीक है। इसी के साथ साथ आप ले सकते हो सी लीली, ठीक है, सी लीली ये भी एक काफी इंपॉर्टेंट मेंबर इसका माना जाता है। तो ऐसे बहुत सारे मेंबर है जिससे कि ये फाइलम रिप्रेजेंट होता है, और सबसे टिपिकल एग्जाम्पल यहाँ पे दिया गया है सी स्टार या स्टार फिश। तो इन एनिमल्स की या फिर आप उसको क्या कहते हो एंटीडॉन, इसको सीरियली को कहा जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल इसका माना गया है। इकिनोडर्मेटा के बारे में एक ओवरव्यू हम कर देते हैं फट से, आप उस चीज को याद रख लो। एक्सक्लूसिवली मरीन एनिमल्स, रेडियल सिमेट्री इसमें होता है, स्पाइनी स्किन, कैलकेरियस स्पाइंस, ऑसिकल्स उनके बॉडी में मिलते हैं, वाटर वैस्कुलर सिस्टम इनमें होता है, इनमें ट्यूबफिड्स दिखाई देते हैं, ओके, और इनमें ना डिस्टिंक्ट हेड है ना सर्कुलेशन ना एक्सक्रीशन, ये सारे काम वाटर वैस्कुलर सिस्टम थ्रू हो जाते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे ट्यूबफिड्स भी यूनिक रोल प्ले करते हैं, ये मोस्टली कार्निवर्स है, और बॉडी का डिविजन हेड चेस्ट ऐसा ना होकर दो सरफेस में किया गया है, एक ऊपर वाला डॉर्सल सरफेस एबोरल और नीचे वाला वेंट्रल सरफेस ओरल, वेंट्रल सरफेस पे माउथ है ऑफकोर्स और दूसरे सरफेस पे एनस होता है। इस तरह दो सरफेस में बॉडी का डिवीजन करना है। डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट है और उनका डाइट मेन मोलुस्कियंस होते हैं जिसपे कि वो फीड करते हैं। रिप्रोडक्शन सेक्सुअल है, सेक्सेस सेपरेट है मोस्टली, और उनका डेवलपमेंट ये इनडायरेक्ट है थ्रू लार्वल स्टेजेस। लार्वी बायलैटरली सिमेट्रिक होते हैं लेकिन जैसे वो मैच्योर्ड होंगे आफ्टर मेटामॉर्फोसिस दे टर्मिनेट टू पेंटागोनल रेडियल सिमेट्री, इसमें आपको दिखाई देगा, ठीक है ना। तो ये सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स आप याद रखिए। स्पाइनी स्किन की वजह से इसको ऐसा नाम दिया गया है इकिनोडर्मेटा, ओके, और ये मेंबर्स ये काफी इंपॉर्टेंट मेंबर्स है और ये फॉसिलाइज्ड भी होते हैं, इनके फॉसिल्स बनते हैं ड्यू टू देयर कैलकेरियस आप कह सकते हो स्पाइंस या फिर ऑसिकल्स। इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स में सी स्टार, ब्रिटल स्टार, सी क्यूक्यूम्बर, सी लीली, ठीक है, ये सारे एग्जाम्पल्स इसी को रिप्रेजेंट करते हैं। होप आपको थोड़ा समझ में आया होगा फाइलम इकिनोडर्मेटा। इस वीडियो को एक दो बार आपको देखना पड़ेगा और इसके नोट्स आप बनाइए सो दैट इट विल बी कम्प्लीटली कवर्ड, ओके, फॉर बोर्ड वैकेंसी 11th एग्जामिनेशन एज वेल एज फॉर एंट्रेंस एग्जामिनेशन। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।